কেন অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় এখনও গ্রেপ্তার হয়নি কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রীর সামনে ব্যারাকপুরে বিস্ফোরক অর্জুন সিং হসপিটাল নয় আসল কথা মোড়ের যোগাযোগ এইট সিক্স ব্যারাকপুরের এক দলীয় কর্মসূচিতে বক্তব্য রাখতে গিয়ে তৃণমূল কংগ্রেসের সর্বভারতীয় সাধারণ সম্পাদক অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়কে কেন গ্রেপ্তার করা হয়নি এই বিষয় নিয়ে কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রী অজয় টামটার সামনে প্রশ্ন তুললেন ব্যারাকপুর লোকসভা কেন্দ্রের প্রাক্তন সাংসদ তথা বিজেপি নেতা অর্জুন সিং তিনি বক্তব্য রাখতে গিয়ে বলেন একটি কোম্পানির সমস্ত সম্পত্তি বাজেয়াপ্ত করা হয়েছে কিন্তু তার মালিক গ্রেপ্তার হয়নি তার নাম অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় যিনি চিৎকার করে বলেছেন বিজেপি দু হাজার ছাব্বিশে পঞ্চাশটা আসনও পাবে না केंद्र सरकार की जो भूमिका हम लोग बंगाल में हमारे पार्टी के तरफ से भी हम लोग तो चाहते हैं हर कार्यकर्ता के मन में है कि आज यहाँ राजनीति करने में हम अपने आप को असुरक्षित महसूस हैं छोटा सा एक चुनाव हुआ और ऐसे मुसलमान हमारे साथ नहीं है लेकिन मरने वाला भी मुसलमान मानने वाला भी मुसलमान एक बच्ची की हत्या हो अब बच्ची की हत्या के बाद लोगों के दिमाग में आज ये आ जा, आ जा रहा है कि चुनाव के दिन तो मान लेते हैं पैरामिलिट्री फोर्स है चुनाव के बाद वाला दिन जिस दिन जीत होता है उस दिन भी हत्या हो जाती है जिसका खराब अनुभव जो है दो साल के चुनाव के बाद करीब बयालीस पैंतालीस लोगों की हत्या हो उसमें चार सीट गठन हुआ और चार टीम जो है सीबीआई की काम कर रहे थे लेकिन उसमें एक तृणमूल के गुंडे जो ऑफिशियली रिपोर्टेड जिनका एनएचआर आरसी ने खुलेआम कहा कि गणतंत्र की हत्या करने वाले हम पचास साल इमरजेंसी का आज साल जो गणतंत्र की हत्या संविधान की हत्या करने वाले बारे में आप चर्चा में बैठे हुए हैं हमारे बंगाल के एक कार्यकर्ता बंगाल की जनता कलकत्ता तो छोड़ दीजिए बंगाल की जनता त्रस्त है वो तैयार है कि यहाँ संविधान को कैसे बनाया जाए कैसे बचाया जाए और संविधान बचाने के लिए हमें पूरे बंगाल के लोग हमारे मोदी जी की तरफ अमित भाई की तरफ देख रहे हैं अमित जी की तरफ देख रहे हैं कि हमें बचाने वाला कोई तो सामने आए क्योंकि जिस तरह से प्रशासन का यूज करके बंगाल में गणतंत्र का गरा जा रहा है या इमरजेंसी में जो हुआ था उसका यहाँ रोज इमरजेंसी लगा हुआ है बंगाल में और माननीय मंत्री जी से हमारे पार्टी के नेता भी हैं मैं इनसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारी भावनाओं को समझाया जाए कि ऐसी अवस्था है कि बंगाल के अंदर पूरे कंपनी के लोग अरेस्ट हो गए और उनका प्रॉपर्टी जब्त हो गया कंपनी का मालिक अभी तक नहीं पकड़ा गया इससे हम लोग बड़ी परेशानी हो रही है कंपनी का पति का अभिषेक बनर्जी जो गला भाव-भाव के बोलता है कि 50 से 70 ज्यादा फिट नहीं है उसकी पूरी कंपनी जब ज़... पैसा जब्त हो गया फिर उसको उसको नहीं गिरफ्तार हुआ तो हमें एक तरह सड़क के वकाल में रखा जा रहा है और आप पार्टी के कार्यकर्ता जान देने को तैयार है मरने को तैयार है मारने को तैयार है लेकिन दिशा पथ आप लोगों के ऊपर हम लोग का आशा है विश्वास है कि आप बंगाल में गलत नेरेटिव सेट किया जा रहा है उसको ठीक किया जाए और गणतंत्र की 50 साल जो पहले हमला की थी इमरजेंसी लगाकर बंगाल के रोज इमरजेंसी को छब्बीस में आप सभी लोगों पर निगाह है ডিক সেন্টার সোল্যুশন আমাদের ঠিকানা একশো চুয়ালিশরাকপুর কলকাতা একশো বাট সেভেন ফাইভ ডবল সেভেন সাধ্যের মধ্যে স্বপ্নের ফ্ল্যাট খুঁজছে লাবণ্য গ্রুপের পক্ষ থেকে ব্যারাকপুর হরিসভা মন্দিরের নিকটে সোনাঝুরি আবাসন থাকছে লিফ্ট টপ ফ্লোর সেট জিরো পার্সেন্ট জিএসটি এছাড়াও থাকছে ব্যাঙ্ক লোনের সুব্যবস্থা ফ্ল্যাট বুকিং চলছে আমাদের যোগাযোগ সেভেন টু সেভেন এইট টু ডবল জিরো ফোর ফাইভ সিক্স